जीवन एक संघर्ष है, लेकिन हर संघर्ष के बाद सफलता जरूर मिलती है। हार मानना समाधान नहीं, प्रयास करते रहना ही असली जीत है। अगर रास्ता कठिन है तो समझ लो तुम सही दिशा में हो। सपनों को सच करने के लिए पहले जागना पड़ता है। जो थक कर बैठ जाते हैं वो मंजिल से दूर रह जाते हैं। विश्वास रखो अपने आप पर, क्योंकि जिस दिन तुमने खुद को पहचान लिया उस दिन कोई भी तुम्हें रोक नहीं पाएगा। सफल वही होते हैं जो हार नहीं मानते, गिरते हैं, उठते हैं और फिर से चलते हैं। याद रखो, सूरज हर दिन उगता है, चाहे रात कितनी भी अंधेरी क्यों ना हो।